अगर हमारे ऊपर आजमाइश आ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं और जब भी रब तला की रहमत हमारे ऊपर हुई है ना हम परेशान ही हुए हैं जब भी कोई रहमत रब तला की तरफ से आती है हम परेशान हो जाते हैं और जब कोई नेमत मिल जाए तो हम खुश हो जाते हैं और यह भी हकीकत बात है कि रहमत जो होती है ना उसका हिसाब कोई नहीं होता और जो नेमत होती है उसका हिसाब होता है हम हिसाब किताब देने वाली चीज़ के पीछे बड़ा दौड़ते गए और जो बेहिसाब होती गए उसको हम छोड़ देते हैं जब भी रहमत आई हम मायूस हो गए जब भी रहमत आई हम परेशान हो गए मेहमान ये रब तला की रहमत है जब भी आ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं कि यार हालात बड़े ख़राब हैं और मेहमान भी आ गए हैं अब इनका क्या करेंगे तो हजरत सैदना इब्राहीम सलात वाम आपकी सीरत तय्यबा का ये पहलू भी उठा के देखें कि आप एक बहुत बड़े मेहमान नवाज भी थे इतना बड़े मेहमान नवाज़ थे कि जब शहर में भूख आती तो लोग कबीले के कबीले बना के टोलियाँ बना बना के हज़र सैदना इब्राहीम अलात वाम के दस्तर खान पर आते और वहाँ से खाना खाते थे लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि क़़त था जहाँ पर आप पनाह गुजी थे वहाँ पर कहत आ गया और लोग जो थे उनका ज़हन था उनका ये ईमान और अकीदा था कि इब्राहीम अलह सलात सलाम के पास जाते हैं इन वो हमें कुछ ना कुछ खिलाएंगे तो जब इतना सारे बंदे आपके दस्तरखान पे पहुंचे, पहुँचे तो जब आपने देखा कि बंदे बहुत आ गए अनाज खत्म गए और शहर में कहत पड़ा हुआ है तो आप परेशान नहीं हुए आपने उनको ये नहीं बोला कि मेरे पास कुछ नहीं है चले जाओ बल्कि आपने उनको वेलकम किया खुशी के साथ उनको दस्तर खान पर बिठाया और इस दिल में ये बात थी कि इनको मैंने नहीं खिलाना ये रब तला की मर्जी से आए हैं ये रब तला के भेजे हुए मेहमान हैं और रब तला ही इनके लिए असबा पैदा फरमाएगा इब्राहिम का इसमें कोई हाथ नहीं है तो जब हमारे पास भी मेहमान आ जाए तो हमारी भी जो है ना सोच ये होनी चाहिए कि मेहमान रब तला की तरफ़ से आया है और जो मेहमान आता है वो अपना नसीब साथ लेके आता है हम तो हजरत किसी को खिलाने वाले नहीं हैं अगर हम खिलाने वाले होते ना हजरत आज जिंदा भी कोई ना होता ये रब तला खिलाता है हम सिर्फ वसीला बन जाते हैं हम ख़र्चा कर दें तो हम बाद में परेशान होकर बैठ जाते हैं यार मेरा इतना ख़र्चा हो गया नहीं वो अपना नसीब लेके आया था उसके आने से पहले रब ताला ने उसका नसीब भेजा था तेरे पास कि मेहमान आने लगा है उसको अच्छे तरीके से बिठाना और उसकी मेहमान नवाजी करना तो ये भी अपने अंदर एक क़ पैदा करें कि मेहमान नवाजी किया करें मेहमान जब भी आए उसको खंदा पेशानी के साथ मिलें हंसते हुए मिलें बजाय इसके क्या परेशान हो जाए नहीं हंसते उसको राते हुए मिलें कि मेरे घर रब तला की तरफ़ से रहमत आई है और इसके बदला में रब तला मेरे ऊपर करम नवाजी भी बहुत फरमाएगा तो खुश होना चाहिए